तो दोस्तों आज हम लोग लेके आए हैं ट्रिकी क्वेश्चन। ये बनता कैसे है? तो ये एक रीजनिंग का सवाल होता है जिसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। बोल रहा है 64 जिस तरह 100 से संबंधित है उसी तरह जो है 49 किससे संबंधित होगा। तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं 64 आता कैसे है। यदि हम 8 गुना 8 करें तो क्या हो जाता है 64। उसी तरह अगर हम 100 को देखें तो 100 कैसे बना है, तो 100 बना है 10 गुना 10 से, ठीक है। तो 8 और 10 मतलब यहाँ +2 हुआ है। उसी तरह अगर हम देखें 49 को, 49 कैसे बनता है 7 गुना 7 से। तो बोल रहा है नेक्स्ट क्या होगा, तो 7 में हम अगर 2 को जोड़ दें तो क्या हो जाता है 9, 9 गुना 9, 9 नंबर 81। तो देखिए हमारा 81 नंबर में है, तो ये क्या हो जाएगा सही। इसी प्रकार से ये आप लोग